इस वीडियो के शुरू होने से पहले अपने हेडफोन्स या ईयरफोन्स ज़रूर लगा लें। लखनऊ तहजीब का शहर। इतिहास में कई कहानियां हैं इस शहर के बारे में, और आज की हमारी कहानी भी इसी शहर के रहने वाले एक लड़के शान के बारे में है। शान रोज़ की तरह जल्दी जल्दी में अपने घर से निकला अपने ऑफिस जाने के लिए, लेकिन आज जब उसने दहलीज से कदम बाहर रखे तब उसे अपनी गली में एक खालीपन सा महसूस हुआ। खालीपन ऐसा कि जैसे पूरी गली ही एक शांत माहौल की तरह बन चुकी हो। इस खालीपन की वजह थी उसके हामिद चाचा। आज लगभग हफ्ता भर हो चुका था हामिद चाचा से मिले। वो आज के ज़माने में भी अपनी गैलरी में बैठकर एक पुराना चलता रेडियो पे धीमा सा गाना और हाथ में चाय का कप, वो चाय की चुस्की के साथ अखबार की सुर्खियों का खूब मज़ा लेते। और जब भी शान उन्हें दिखता तो शान उन्हें बिना सलाम किए अपने काम के लिए कभी नहीं जाता। दरअसल हामिद चाचा और शान का रिश्ता ऐसा था कि अपने माँ बाप के बाद सबसे ज़्यादा वो अपने हामिद चाचा के साथ ही रहा था। और आज लगभग जब कई दिन हो गए उन्हें देखे हुए, तो शान ने सोचा क्यों ना उनके घर पे जाकर उनकी खैरियत ले ली जाए। शान अपने दहलीज से उतरकर हामिद चाचा की सीढ़ियों पर चढ़ा। इस डोरबेल के ज़माने में भी हामिद चाचा का दरवाज़ा पुराना लकड़ी का बना हुआ था, और आज भी उनके दरवाजे में एक कड़ी लगी हुई थी। शान ने उसे 3-4 मरतबा खटकाया, और जब कोई नहीं दिखा तो शान की नज़र उस खिड़की पर पड़ी जिसमें से धीमे से रुकैया चाची उसे देख रही थी। और जैसे ही शान की नज़र उन पर पड़ी तो वो पीछे हट गई, और कुछ पल बाद रुकैया चाची ने आकर दरवाज़ा खोला। शान ने रुकैया चाची से सलाम करते हुए हामिद चाचा की खैरियत पूछी, तो रुकैया चाची ने शान को इशारा करते हुए अंदर घर में बुलाया। शान हामिद चाचा के बेडरूम तक गया, और वहाँ जाकर जो उसने देखा उसने शान को झकझोर कर रख दिया। हामिद चाचा पहले से बहुत कमज़ोर लग रहे थे। वो बेड पे ऊपर चढ़ के बैठे हुए थे। उन्होंने अपने घुटनों को अपनी बाहों से सिकोड़ रखा था और मन ही मन कुछ बड़बड़ाते जा रहे थे। शान ने जब हामिद चाचा के माथे पे हाथ रखा तो मानो जैसे उनका पूरा शरीर इस कदर गर्म था जैसे वो किसी तपती हुई भट्टी में बैठे हुए हों। हालांकि मौसम इतना गर्म नहीं था उस वक्त। शान को न जाने क्या अजीब सा लगा कि उसने हामिद चाचा के कान में जाकर कुछ बोलना शुरू किया, और कुछ पल बाद हामिद चाचा ने एक तेज़ की चीख मारी और वहीं बिस्तर पर बेहोश हो गए। इतना सब देख रुकैया चाची काफ़ी घबरा गई थी। हामिद चाचा के बेहोश होने के बाद शान ने पूरे घर में तलाशी करना शुरू करी, और जब वो घर की दहलीज के पास गया तो वहाँ एक लकड़ी के डंडे से बंधा एक ताबीज़ शान को मिला। शान ने चुपचाप वो ताबीज़ अपनी जेब में रखा और रुकैया चाची के पास जाकर उन्हें तसल्ली देते हुए कहा कि चाची, इन्हें अब कुछ देर आराम करने दीजिए, और जब ये होश में आ जाएं तो आप इन्हें किसी डॉक्टर के पास ले जाना, और इंशाल्लाह ये जल्द ही ठीक हो जाएंगे। शान हामिद चाचा के घर से बाहर अपने ऑफिस के लिए दोबारा निकल गया। शान ने रास्ते में पड़ने वाले कब्रिस्तान के पास अपनी गाड़ी रोकी, और अंदर जाकर उसने एक गड्ढा खोदा और उस ताबीज़ को उस गड्ढे में दफन करके वापस अपने ऑफिस के लिए निकल गया। अगली सुबह जब शान की आँख खुली तो शान के पूरे बदन में एक थकावट थी, और उसका सर भी काफ़ी भारी भारी सा महसूस हो रहा था उसे। शान फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में गया। उसने शावर को ऑन किया ही था कि पानी के प्रेशर के साथ ही साथ शान को किसी के चीखने की आवाज़ें भी सुनाई दी। शान ने
बात को नज़रअंदाज करते हुए आराम से फ्रेश हुआ और जब वो शीशे के सामने गया तो वहाँ का नज़ारा देख उसकी पूरी रूह कांप उठी, क्योंकि उसके पूरे शरीर पे कुछ ऐसे निशान थे मानो जैसे किसी ने उसे कोड़े से खूब पीटा हो। शान अपने जख्मों को बस देख ही रहा था कि अगले ही पल उसका फ़ोन बजा। उसने देखा तो फ़ोन उसके बॉस का था। उसने फ़ोन कॉल रिसीव की। हेलो, हाँ सर। हेलो शान। शान यार, एक बात बताओ, तुम इतने इर्रिस्पॉन्सिबल कैसे हो सकते हो? तुम्हें जब पता था कि ये प्रेजेंटेशन हमारे लिए कितनी ज़रूरी है, ये सब जानते हुए भी तुम कल मीटिंग में क्यों नहीं आए? अब सुनो, अब मुझे तुम्हारी शक्ल देखनी भी नहीं है, तो प्लीज़ इस ऑफिस में कभी दोबारा अपनी शक्ल भी मत दिखाना। शान को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसका बॉस किस बारे में बात कर रहा था, क्योंकि जिस मीटिंग की बात उसका बॉस कर रहा था वो तो आज थी। शान ने अपने फ़ोन में जब डेट देखी तो वो दंग रह गया, क्योंकि आज 5 मार्च थी और उसकी मीटिंग 4 मार्च यानी बीते हुए कल में थी। इस सब को शान समझ भी नहीं पाया था कि एक मर्तबा फिर से शान का फ़ोन बजा। इस बार कॉल शान के अब्बू की थी। शान ने फ़ोन उठाया। हेलो, हाँ अब्बू, बताइए। बेटा, बेटा शान, कहाँ पर है तू? देख देख, तेरी माँ अब हमारे बीच नहीं रही। तू जल्दी घर आ जा बेटा। ये एक बहुत बड़ा सदमा था शान के लिए। शान अपना सिर पकड़कर रोता हुआ बेड पर बैठ गया कि कुछ पल बाद एक बार फिर से शान का फ़ोन बजा। इस बार कॉल अननोन नंबर से थी। शान ने फ़ोन उठाया। हेलो, कौन? क्यों, नौकरी और माँ दोनों गए ना? अभी तो बस शुरुआत है। अगर इसी तरह दूसरों के मामले में टांग अड़ाएगा तो अगला नंबर तेरे अब्बू का भी हो सकता है। इसलिए चुपचाप तू मुझे जहां से लेके आया है उसी के पास वापस छोड़ कर आ जा। हेलो, हेलो, कौन कौन बोल रहे हो तुम? अब शान समझ चुका था कि शायद उसे करना क्या था। वो सीधा उस कब्रिस्तान में पहुंचा जहां उसने उस ताबीज़ को दफनाया था और मिट्टी को अपने हाथों से खोदने लगा। कुछ पल खोदने के बाद शान को वो ताबीज़ मिल गया। शान उस ताबीज़ को लेकर सीधा हामिद चाचा के घर पहुंचा। उसने दरवाजे की कुंडी को खटखटाया। इस मर्तबा खुद हामिद चाचा ने दरवाज़ा खोला और पहले से काफ़ी बेहतर हालात में थे अब चाचा। शान ने पूछा, क्या रुकैया चाची घर पर नहीं है? हामिद चाचा ने बताया कि वो कुछ ही देर पहले बाज़ार निकली हैं। तो शान ने मौके का फ़ायदा देखते हुए कहा, हामिद चाचा, मैं तो बस ज़रा यहाँ से गुज़र रहा था तो सोचा चाय पीता चलूँ आपके यहाँ। चलिए, अब चाची नहीं है तो किसी और दिन आऊँगा। हामिद चाचा को इतना सुनने की देर थी कि उन्होंने शान को रोकते हुए कहा, तू बैठ, मैं बनाता हूँ तेरे लिए चाय। आज अपने चाचा के हाथ की चाय पी के देख। इस पर शान बोला, अरे चाचा, रहने दीजिए आपकी तबीयत वैसे ही बड़ी मुश्किलों में ठीक हुई है। ऐसा करते हैं, आप बैठो और आज मैं आपके लिए चाय बनाता हूँ। इतना कहकर शान किचन में जाके चाय बनाने लगा। उसने 2 कप चाय बनाई और अपनी जेब से उस ताबीज़ को निकालकर हामिद चाचा की चाय में घोल दिया। 1-2 मरतबा घोलने के बाद ही वो पूरा ताबीज़ चाय में कहीं गायब हो गया। शान चाय लेके हामिद चाचा के पास पहुंचा और दोनों ने बैठ के वहाँ चाय पी। शान ने उन्हें वो चाय दे तो दी थी, लेकिन अंदर ही अंदर शान
बहुत पछता रहा था, लेकिन उसके पास कोई और रास्ता ही नहीं था। या तो वो अपने अब्बू की मौत का इंतज़ार करता या फिर उनकी जान बचाने के लिए वो ताबीज़ हामिद चाचा को देना पड़ता। हामिद चाचा और शान दोनों ने चाय पी और जैसे ही चाय ख़त्म हुई तो शान उठते हुए बोला, चाचा काफ़ी देर हो गई मुझे अब यहाँ, लगता है मुझे चलना चाहिए। और इतना कहकर शान ने जैसे ही हामिद चाचा के घर की दहलीज को फलांगा कि उस घर के अंदर से आती हामिद चाचा की एक दर्द भरी तेज चीख सारे सवालों के जवाब दे गई। हेलो, कौन? अभी तो शुरुआत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके इस वीडियो का बेस्ट पार्ट बताइए। पुरानी किताब से जुड़ी हर एक जानकारी के लिए हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ऐसी ही कहानियों के लिए जुड़े रहिए पुरानी किताब के